हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक कमाल की एप्लीकेशन का बारे में बताऊंगा जिसमें आप 3D साउंड रिंगटोन अपनी कॉल में रख सकते हो। सिंपली इस एप्लीकेशन में आप 3D रिंगटोन रख सकते हो। सिंपली आप सुन के ही शॉक हो चुके हैं कि रिंगटोन में भी हम 3D रिंगटोन रख सकते हो। सिंपली मैं आप जो एक एप्लीकेशन बताऊंगा जिसमें आप 3D रिंगटोन सेव कर सकते हो। सिंपली जब आपकी रिंगटोन आप अपने फ्रेंड सर्कल में बैठोगे तो आपकी रिंग बजेगी तो सबसे अलग आप दिखोगे, आपकी रिंगटोन की आवाजें अलग होगी, सभी लोग चौंक जाएंगे कि रिंगटोन में 3D साउंड कैसे आया। वही मैं एप्लीकेशन आज मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले हमारे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस एप्लीकेशन का नाम है 3D साउंड रिंगटोन। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए मैं एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। एप्लीकेशन जैसे ही ओपन होगी सिंपल मैं आपको बताता हूँ कैसे करना है। सिंपली फ्री की एप्लीकेशन है इसलिए यहाँ पे एड्स तो आएगी। सिंपली आप यहाँ पे देख पाएंगे बहुत सारी रिंगटोन आपको 3D मिल रही है। सिंपली आप बहुत सारी 3D रिंगटोन, सिंपली मैं थोड़ा सा आवाज को कम करके आपको प्ले करके बताता हूँ। सिंपली आप ऊपर से आवाज भी कम कर सकते हो। सिंपली मैं यहाँ पे प्ले करूंगा तो सिंपली आप देख पाएंगे काफी अच्छी साउंड आ रही है। सिंपली आप सुन पाएंगे कि कितनी अच्छी साउंड आ रही है। उसके बाद दूसरी करूंगा तो उसमें भी 3D साउंड आपको मिलती है। सिंपली आप यहाँ पे क्लिक करें। सिंपली इस बहुत सारी यहाँ पे रिंगटोन है जिसे आप यूज कर सकते हो। सिंपली काफी सारी 3D अलग अलग टाइप की रिंगटोन यहाँ पे है। उसके बाद हम बात करके इसे हम सेव कैसे करें। सेव करने के लिए रिंगटोन पे क्लिक कीजिए। उसके बाद आपको यहाँ पे लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा, वहां पे क्लिक कीजिए। जैसे ही मैं वहां पे क्लिक करूंगा आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेंगे। आप रिंगटोन में सेव करना चाहते हैं, नोटिफिकेशन में करना चाहते हैं, अलार्म या फिर कॉन्टैक्ट। सिंपली आप रिंगटोन में सेव करना चाहते हैं, रिंगटोन में आप मैसेज में सेव करना चाहते हैं तो नोटिफिकेशन में क्लिक कीजिए। आप अलार्म में चेक करना चाहते हो तो अलार्म पे क्लिक कीजिए। और आप ऐसा चाहते हैं कि किसी कॉन्टैक्ट में आप अलग अलग रिंगटोन रखो तो वो कॉन्टैक्ट चूज करके उस जिस भी कॉन्टैक्ट को आप रिंगटोन रखनी है वैसे आप रख सकते हो। सिंपली मुझे यहाँ पे अभी रिंगटोन कॉल में रखनी है इसलिए मैं रिंगटोन पे क्लिक करूंगा। जैसे ही मैं रिंगटोन पे क्लिक करूंगा सिंपली मुझे एक परमिशन देने का ऑप्शन आएगा। सिंपली मैं यहाँ से एक परमिशन को ऑन कर देता हूँ। उसके बाद मैं बैक करूंगा तो ये मेरी रिंगटोन सेव हो जाएगी। चलिए मैं बताता हूँ कैसे सेव होती है। सिंपली अलाउ करना होगा मुझे। जैसे मैंने अलाउ किया उसके बाद क्लिक करूं, उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ मिल चुका है आपकी रिंगटोन सेव हो चुकी है। ऐसे ही आप यहाँ से बहुत सारी रिंगटोन को सेव करते हो। अब मैं इस एप्लीकेशन में कोई और फंक्शन है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। चलिए यहाँ से बैक कर लेता हूँ। उसके बाद बैक करता हूँ। चलिए बैक हो रहा है। मैं बताता हूँ कि इस एप्लीकेशन में और भी बहुत सारे एप्लीकेशन की लिंक दी हुई है जिसे पे आप इंस्टॉल करके अच्छे से साउंड इफेक्ट्स लगा सकते हो। सिंपल यहाँ पे कुछ लोडिंग हो रही है उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि और क्या क्या है। सिंपली आपको यहाँ पे मिलेगा मोर ऐप। सिंपली जैसे ही आप मोर ऐप पे क्लिक कीजिए, चलिए मैं मोर ऐप पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही आप मोर ऐप पर क्लिक करोगे तो सिंपली आपको यहाँ पे बहुत सारी इस एप्लीकेशन की दूसरी एप्लीकेशन है वो मिलेगी, इस कंपनी की दूसरी एप्लीकेशन। सिंपली आप इंस्टॉल करना चाहते हैं तो इंस्टॉल कर सकते हो और यूज कर सकते हो। इसमें बहुत सारी आपको 3D रिंगटोन मिलती है। सिंपली आप किसी में भी सेव करना चाहिए सेव कर दिए। आप बहुत एप्लीकेशन अच्छी है। हमारा वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिए। हमारे चैनल पर नया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर